सिंदखेड राजा येथे उत्खननात सापडलेली भगवान विष्णूंची मूर्ती नागपूरला हलवणार नाही पुरातत्व विभागाच्या अधिकाऱ्यांनी केलं स्पष्ट राजे लखुजीराव जाधव यांच्या समाधी समोरील उत्खननात आधी सापडले शिवमंदिर त्यानंतर आढळली भगवान विष्णूंची समुद्र मंथन करतानाची मूर्ती मूर्ती येथे कोणीतरी आणून दाबली असल्याची व्यक्त केली शंका अकराव्या तेराव्या शतकातील मूर्ती बुलढाणा जिल्ह्यातील ऐतिहासिक शहर म्हणून ओळख असलेल्या राजा येथील लखोजीराव जाधव यांच्या समाधी समोर उत्खननात आढळून आलेली भगवान विष्णूंची मूर्ती नागपूर येथे हलवणार नसल्याचं पुरातत्व खात्याच्या अधिकाऱ्यांकडून स्पष्ट करण्यात आलं आहे गेल्या काही दिवसांपासून पुरातत्व विभागाकडून ही मूर्ती नागपूर येथील पुरातत्व विभागाच्या कार्यालयात हलवण्यात येणार असल्याच्या चर्चा सुरू होत्या त्यामुळे स्थानिक नागरिकांकडून मूर्ती नागपूरला हलवण्यास प्रचंड विरोध केला जात होता त्या विरोधात स्थानिकांनी सिंदखेड राजा येथे मोर्चा काढून तहसीलदारांना त्या संबंधी निवेदन देखील दिले आहे त्यानंतर आज पुरातत्व खात्याकडून आपली भूमिका स्पष्ट करण्यात आली असून ही मूर्ती कोठेही हलवणार नसल्याचं पुरातत्व विभागाचे अधिकारी अरुण मलिक यांनी स्पष्ट केलं आहे त्यामुळे सिंदखेड राजा येथील उत्खननात सापडलेली मूर्ती कुठेही जाणार नसल्याचं स्पष्ट झालं आहे उत्खननात सापडलेली भगवान विष्णूंची समुद्र मंथन करतानाची मूर्ती ही अकराव्या तेराव्या शतकातील असल्याचा अंदाज पुरातत्व विभागाच्या अधिकाऱ्यांकडून व्यक्त करण्यात आला आहे या मूर्तीसाठी वापरलेला दगड क्लोराईट सिस्ट प्रकाराचा असल्याचं पुरातत्व विभागाच्या अधिकाऱ्यांकडून सांगण्यात आलंय महत्वाची बाब म्हणजे सिंदखेड राजा परिसरात हा दगड आढळून येत नाही त्यामुळे कुणीतरी ही मूर्ती उत्तर महाराष्ट्र किंवा कर्नाटकातून या ठिकाणी आणून दाबली असल्याची शंका देखील पुरातत्व विभागाच्या अधिकाऱ्यांनी व्यक्त केली आहे त्यामुळे ही मूर्ती सिंधखेड राजा येथे राजे लखुजीराव जाधव यांच्या समाधी समोर आली कशी त्याचबरोबर या मूर्तीचा सिंधखेड राजा शहराशी काही संबंध आहे का अशा अनेक प्रश्नांची उत्तरे पुढील संशोधनानंतर मिळतील अशी अपेक्षा पुरातत्व विभागाच्या अधिकाऱ्यांकडून व्यक्त करण्यात आली आहे अधिक खोला अनेक ऐतिहासिक गोष्टी समोर शक्यता समोरता देखिए नाकार नहीं मैं अरुण मलिक आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया से से जैसे की आपको ज्ञात है कि हम पिछले एक हफ्ते से सिंधखेड़ राजा में आर्कोलॉजिकल एक्सकवेशन का काम कर रहे हैं और आर्कोलॉजिकल एक्सकवेशन के दरम्यान हमें फर्स्ट लीड जो मिला था वो शिव टेम्पल का स्टोन अलाइनमेंट मिला था जिसको हमने ट्रेस करते हुए बाद में आकर के हमें एक भव्य शष्य विष्णु की मूर्ति मिली जो करीब करीब सवा मीटर अमीन के नीचे थी जिसका लेंथ जो है 1.70 मीटर एंड व्रथ इज़ अबाउट 1.2 मीटर्स शष्य मूर्ति जो भगवान विष्णु की है वो अद्भुत तरीके से काव की गई है साथ में समुद्र मंथन और दशावतार को भी दर्शाया गया है जिसको हम प्राइम फेसिया जो हमारा स्टडी कहता है वो ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी ज्यादा तेरहवीं शताब्दी तक जा सकता है तथा ये जो मूर्ति है ये क्लोराइटिक सिस्ट से बनी हुई है जो कि जो पत्थर यहाँ पे उपलब्ध है ही नहीं बोलिए अब आपके कोई प्रश्न है तो मेरे पूछ सकते हैं ये बेसिक जानकारी थी जो मैंने आपको बताया क्लोरेटिक सिस्ट जो है वो साउथ महाराष्ट्र से लेकर के कर्नाटक तक में मिलता है कर्नाटक के अंदर जो भी आप मूर्तियाँ देखेंगे जो हौसला में जो बारीक काम किए हुए है मूर्तियाँ हैं वो इसी पत्थर से बनी हुई है और ये ये मूर्ति कौन से शैली की है जैसा आपको देखिए शैली और इसकी अदर डिटेल्स के लिए हमें समय चाहिए रहेगा अभी हम लोग इस पर हमारा प्राइम फोकस इज टू एक्सकोट एंड रिस्टोर दिस पर्टिकुलर पीस ऑफ आर्ट फिर हमारा साथ में स्टडी चल रहा है यहाँ से एक बार हम लोग फ्री होंगे हम इसकी डिटेल स्टडी करके हम लोग विल बी कमिंग अप विद द टेक्निकल पेपर आ, सर जैसा कि यहाँ कोई उनका मंदिर था कोई ऐसे अवशेष नहीं? नहीं अभी तक ऐसा कोई ऐसा मुझे अवशेष नहीं मिल पा रहा है कि ये इसी, इसी यहाँ पर इसी मंदिर में लगा हो क्योंकि आप लोग भी देख पा रहे होंगे आप कहाँ पे शिफ्ट करने वाले हैं देखिए ये प्रश्न आप लोग जो पूछ रहे हैं ये सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं आपके माध्यम से सब लोगों को बता देना चाहता हूं कि आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का जो जनरल प्रैक्टिस है कोई भी इम्पॉर्टेंट आर्कोलॉजिकल साइट से जब हम लोग जब हम लोग एक्सकवेशन करते हैं तो उसके जो एंटीपोटीज़ हैं उसको उसी जगह पर उसी साइट पे ही डिस्प्ले करते हैं आपको पता हुआ कि हमारे पास में भारतीय सर्वेक्षण के पास में करीब करीब उनचास साइट म्यूजियम्स हैं जो अलग अलग साइट्स जहाँ पे हमने एक्सप्लोरेशन किया है उसके साथ ही उसी जगह पर ही हमने उसके जो एंटीक्विटीज़ है उसको रखा है दर्शन लोगों के लिए पब्लिक है जैसे आप देखिए धोलाविरा लोथल कालीबंगा पुराना किला में म्यूज़ियम है इसके अलावा लाल किला में म्यूज़ियम है सेंट फोर्ट जॉर्ज में म्यूज़ियम है जो पीरियड म्यूजियम है इसके अलावा बादामी म्यूजियम है आई अल में म्यूजियम है इस तरह से हमारे पास में तकरीबन पूरे हिंदुस्तान के सूर्य पहाड़ नॉर्थ ईस्ट के अंदर हमारे एक साइट है उसके साथ में म्यूजियम तो जो भी एंटीक्विटीज़ जहाँ से मिलती है हमें हम उसको वहीं डिस्प्ले करते हैं अब उसी तरह से जैसे हम यहाँ पर काम कर रहे हैं इट्स तो वेरी इंपॉर्टेंट एंटीक्विटी मैं लोगों की भावना समझता हूँ और आर्कोलॉजिकल का जो आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का जनरल प्रैक्टिस है वो मूर्ति भी यहीं रहेगी उसके लिए हम यहाँ पर व्यवस्था करेंगे सेफ्टी एंड सिक्योरिटी की